नाने दे। एक गुर्राती पहाड़ी कांपती जमीन, एक डरावनी गड़गड़ाहट दहाड़ती आवाज। गांव वाले डर से भरे, बुजुर्गों ने जो कहा है उससे, लेकिन दो लड़के सोच विचार से देखते हैं ढलती रोशनी की छाया में। ये राक्षस नहीं है क्या तुम नहीं देखते, ये एक असमर्थता जैसी लगती है। वे झंकने के लिए करीब चढ़ते हैं और वो कारण ढूंढते हैं जो इसे चीखने पर मजबूर करता है। एक विशाल नाक, एक अटका हुआ लट्ठा, जो शक्तिशाली पहाड़ी को रुलाता है। कोई लड़ाई या जोर नहीं, एक कोमल काम, समय पर एक दोस्त की मदद करने का। दैत्य को शांत करने के लिए एक लोरी, छुटकारा पाने की एक चतुर चाल, एक रस्सी एक धनुष। एक रस्सी, एक धनुष, एक सावधानी पूर्ण निशान, विशालकाय को उसके दर्द से मुक्त करना। संगीत बजता है, विशालकाय आह भरता है, वो अपनी विशाल आंखें बंद कर लेता है। एक छोटा चढ़ने वाला बहादुर और छोटा, एक मूक विशालकाय के बुलावे का जवाब देता है। एक जोरदार खींचाव, लट्ठा उड़ान भरता है और डरावनी रात को समाप्त करता है। एक शांत सांस, एक गहरी शांति, विशालकाय चुपचाप सो जाता है। एक चमकता उपहार, एक इतना गर्म पत्थर, अपने रक्षक को नुकसान से सुरक्षित रखने के लिए। अब डर नहीं बल्कि दोस्ती का जन्म, शांत शांतिपूर्ण धरती पर। इसलिए जब तुम एक डरावनी दहाड़ सुनो, सच्चाई की तलाश करो, मूल को ढूंढो। सबसे बहादुर चीज जो तुम कभी करोगे, उसकी मदद करना है जो तुम्हें डराता है। क्योंकि हर विशालकाय महान और